कहते जो तू आवे एक पद तो मैं आऊं पग साथ। तू एक पद आगे बढ़ाएगा तो मैं आऊं पग साथ। किसी ने कहा कि आपको बहुत दूर है, अगर मैंने एक कदम बढ़ाया और 7 कदम आप आ गए तो भी बहुत टाइम लगेगा आपको। भगवान कहते हैं एक कदम तेरो पड़े हम ही चित पे छूट, और मेरो कदम बढ़ाए वो जरा राजा बलि से पूछ। राजा बलि से पूछ कि मैं कैसे कदम बढ़ाता हूँ। तू बेटा है एक कदम की बात करता है, मैं 7 आऊंगा, मेरा एक कदम ब्रह्मांड नाप लेता, इतना पास हूं मैं।